इसका फुल रिव्यू फुल वीडियो मैंने चैनल पे अपलोड कर दिया है, तो आप लोग प्लीज़ चैनल में विज़िट कीजिए और वो वीडियो देखिए। और अगर कुछ भी जानना हो इस कैबिनेट के बारे में भी मैंने डायमेंशन दे दिया है। तो फ्रेंड्स, आप चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, और ये पूरा वीडियो मैंने चैनल पे अपलोड कर दिया है, तो आप लोग प्लीज़ चैनल में जाके वीडियो देख लेना। थैंक यू फ्रेंड्स।